नमस्कार साथियों, कैसे हो आप सब। आज बात करेंगे बजाज का CT 110X, ये वाला मॉडल है। FI सिस्टम वाला ये मॉडल है और न्यू इसके अंदर इंजन दिया हुआ है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। इस बाइक में प्रॉब्लम आ रही है कि जैसे ही हम इस बाइक को स्टार्ट करते हैं तो घूम घूम की आवाज़ आती है। इसी घूम घूम के चक्कर में दूसरे सर्विस सेंटर पर ये इस बाइक का इंजन कर दिया था। आप इंजन का इसका काम हो चुका है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। यहाँ पे सिलेंडर किट वगैरह सब कुछ डल गई है। लेकिन इसके बाद हम बाइक स्टार्ट करते हैं यहाँ पे, तो आपको दिखाएंगे इसमें जो इंजन में जो आवाज़ आ रही है वो अलग तरीके की आवाज़ आ रही है। और जो दूसरा सर्विस सेंटर है, दूसरे सर्विस सेंटर वाले पे जब बाइक गई थी तो वहाँ पे इंजन का काम कर दिया गया था इसका। अभी हम इस बाइक को आपको स्टार्ट करके दिखाते हैं। यहाँ से चाबी को ऑन किया, यहाँ पर हमने स्टार्ट किया, ये स्टार्ट हो गई और रेस देखोगे आप इसकी। इसके अंदर बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन हो रहा है बाइक में, पूरी बाइक इसकी कंपन कर रही है, उसी की वजह से कंपन कर रही है। और क्या कारण है वो आपको बताएंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों, इसकी जो घूम घूम की जो आवाज़ आ रही है, यहाँ पर आप देखोगे ये जो मैग्नेट कवर लगा हुआ है, इसके अंदर मैग्नेट कॉइल लगी हुई है। अभी हम उसको खोलेंगे, फिर आपको बताएंगे कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से घूम घूम कर रही थी। ऐसा फील होता है जैसे कि इस बाइक की क्रैंक की जो बेरिंग होती है, मेन बेरिंग, वो आवाज़ कर रहा है, वो लूज हो गया है। तो मेन बेरिंग की आवाज़ नहीं है, बट उस टाइप की ही आवाज़ इसमें फील होता है, ठीक है। और इंजन पूरा ऐसे कांपता है जैसे कि बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन हो गया उसके अंदर, ठीक। तो ये वाली प्रॉब्लम ज़्यादातर न्यू मॉडल में प्लेटिना बाइक है या CT बाइक है, उसमें ये आ जाती है। तो कैसे क्या ठीक किया जाएगा हम बताते हैं आपको। तो सबसे पहले हम यहाँ का जो मैग्नेट है वो खोल के फिर आपको दिखाएंगे। मैग्नेट खोल देते हैं इसको। इस बाइक का हमने मैग्नेट कॉल खोल लिया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। यहाँ पे मैग्नेट कवर खोलने के बाद यहाँ पे आपको मैग्नेट कॉल देखने को मिलेगा। और अंदर क्या था ये देखो आप ध्यान से, अगर आप देखोगे यहाँ पे तो मैग्नेट कॉल जला हुआ 2 पोल आपको देखने को मिलेंगे, 1 और 2 अंदर जल चुका है गर्म होके। तो इस गर्म होने की वजह से ये जल गया, लेकिन ये जलने तो अलग हो गया। दूसरी प्रॉब्लम यह आ गई कि इस बाइक में ना घूम घूम की जो आवाज़ आ रही है वो पैदा हो गई थी, और वाइब्रेशन भी इसी की वजह से हो रहा है। अभी हम इसकी मैग्नेट कॉल को चेंज कर देंगे, फिर हम इसको स्टार्ट करेंगे तो बाइक हमारी रेडी हो जाएगी। अब हम आपको बताएं कि आप ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं बना रहे, इतना ही बनाएंगे आपके लिए कि अगर आपकी बाइक में ऐसी समस्या आती है, घूम घूम की ऐसी लग रही है आपको, समझ में नहीं आ रहा करना क्या है, तो एक बार मैग्नेट कॉल को जरूर चेक कर लीजिएगा। क्या पता मैग्नेट कॉल आपकी जली हो। ज़्यादातर चांस होता है कि मैग्नेट कॉल ख़राब होने की वजह से इस बाइक में आवाज़ पैदा हो जाती है, ठीक है। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके अवश्य बताइएगा। और अगर आपको लगता है कि आपकी प्रॉब्लम सही नहीं हो रही है, कुछ और प्रॉब्लम है, तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं आपको 100% जवाब दे दूँगा। तो और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा भाइयों के पास शेयर कीजिएगा। तो वीडियो बने रहने के लिए धन्यवाद।